Hello, my dear students, today I will discuss a new topic, muscle tissue, that is a part of animal tissue. Basically, animal tissue have four sets of tissue, that is connective tissue, that is nerve tissue, that is epithelial tissue and muscle tissue. Now I will detail the muscle tissue. First we have discussed that tissue is group of cells and what basis this grouping occurs. This grouping of cells occurs on the basis of similar structure, similar origin and similar function. So we can say that group of cells similar in structure, origin and function are known as tissue. And tissue in case of plants are different, in case of animals are different. In case of plants, there are basically two types of tissue. In plant tissue, there are meristematic tissue that can divide whole life, always form new cells by cell division, never lose their cell division capacity. And another group of tissue in case of plants is that is permanent, and permanent tissue loses its capacity to divide after a definite time. They attain their definite position, they attain their definite function. And in permanent tissue there are also two types, and in meristematic tissue there is three types. In meristematic tissue, early A for apical, L for lateral, I for intercalary. And in case of permanent, there are two types, simple and complex. In case of simple, PCS, P for parenchyma, S for sclerenchyma and C for collenchyma. And in complex, there is xylem and phloem. We will study all these type of plant tissue in detail. Here, I am going to explain muscle tissue, that is a type of animal tissue. Okay students, we discussed that epithelial tissue is a type of animal tissue. You can see here in these slides, you can see that these are the squamous epithelial tissue, these are the columnar epithelial tissue, these are the cuboidal. These tissue, epithelial tissue, is actually for protection of the structures of animals. So when cell shape is flat, that is squamous, then cell shape columnar, column shape ki cells hai, dekhi columnar hai, aur cuboid shape ki cells hai, to use hi cuboidal. Yani epithelial tissue ke jo teen type hai, squamous, wo cell ki kaisa shape hai, squamous. Agar flat cell hai, to kahenge squamous epithelial tissue. Agar column shape cell hai, to kahenge columnar tissue. Agar cube cell ki cells se bana hai, to kahenge cuboidal epithelial tissue. To ye cuboid, hum abhi isse aage detail karenge epithelial tissue mein. Phir आज जो हमें डिटेल में पढ़ना है वो है थ्री टाइप्स ऑफ मसल टिश्यू. व्हाट आर द दीज थ्री टाइप्स ऑफ मसल टिश्यू? दीज आर द स्केलेटल मसल टिश्यू, स्मूथ मसल टिश्यू एंड कार्डियक मसल टिश्यू. हियर इन दिस डायग्राम्स यू कैन सी दैट दिस डायग्राम इज ऑफ स्केलेटल मसल, एंड स्केलेटल मसल्स आर ऑल्सो नोन एज स्ट्राइएटेड. यू कैन सी स्ट्राइएशंस. आई कैन form this here, that this is skeletal tissue. In skeletal tissue, striations are present. Striations, these strikes, striations, due to presence of this, these are known as striated tissue. Striations means कि इनके शरीर पर रेखाएं पाई जाती हैं, इसीलिए इन्हें रेखित टिश्यू भी कहते हैं. और क्योंकि ये कहाँ पाए जाते हैं, जो हमारे बॉडी पार्ट्स मूवमेंट में इन्वॉल्व होते हैं, जैसे हमारे हाथ पैर की मांसपेशियां हैं. और ये किससे जुड़ी हुई हैं, देखिए हाथ पैर को मूव कराने के लिए केवल मांसपेशियां ही नहीं, साथ ही साथ हड्डियां भी होती हैं. तो जो मसल्स हड्डियों से जुड़ी होती हैं मूवमेंट के लिए, तो उन्हें कहते हैं, इसीलिए इसको नाम ही दिया गया है स्केलेटल, क्योंकि ये स्केलेटल सिस्टम यानी कि ये बोन्स से भी क्या होती हैं, अटैच होती हैं. तो इसीलिए इसको क्या कहा गया, स्केलेटल. और इनकी जब संरचना देखी गई माइक्रोस्कोप में, तो इनके ऊपर ऐसे धारियां धारियां पाई जाती हैं, और इसीलिए
इनको कहते हैं स्ट्राइएटेड कहते हैं। और नेचर इनका कैसा होता है, यानी कि कब ये काम करेंगी, तो ये हमारी इच्छा अनुसार इनमें से हम काम करवा सकते हैं, यानी जब हमारा मन है खड़े होने का तो हम खड़े हो जाएंगे, ये कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स कर सकती है, जब हमारा मन है दौड़ने का तो ये उस तरीके से कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करेंगी, यानी हमारी इच्छा से काम करती हैं, इसलिए इन्हें वॉलंट्री मसल्स भी कहा जाता है, यानी कि ये वॉलंट्री मसल्स भी कहलाती हैं। तो यानी कि 3 points are discussed here in case of skeletal tissue. These are known as striated. Why striated? Because striations धारा रेखित, धारा नहीं रेखित, रेखित मांसपेशियां भी कहते हैं, क्योंकि इनमें हल्की गहरी पट्टियां सी दिखाई देती है माइक्रोस्कोप से देखने पर, ये यहाँ पर आप ऐसे देख सकते हैं इसमें डायग्राम में, तो ये जो धारियां हैं इसलिए इनको स्ट्राइएटेड मसल्स भी कहते हैं, क्योंकि ये हमारे मूवमेंट में इन्वॉल्व होती हैं, और मूवमेंट के लिए मसल्स, ये मसल्स जो हैं ये हड्डियों से जुड़ी होती है, स्केलेटल सिस्टम से जुड़ी होती है, इसीलिए इनका नाम स्केलेटल मसल टिश्यू है, और ये हमारी इच्छा से काम करती हैं, इसलिए ये कैसी होती हैं, वॉलंट्री होती है। तो ये इतना आपको पढ़ना है स्केलेटल मसल टिश्यू के बारे में। नाउ वी विल प्रोसीड ऑन द सेकेंड वन, दैट इज स्मूथ। तो स्मूथ मसल टिश्यू जो है इसका अलग से स्ट्रक्चर देखिए, यहाँ पर ऐसे बनाया के दिखाया हुआ है, ये ऐसा स्ट्रक्चर होता है इनका, ऐसा ये स्पिंडल शेप होती है, और इनका सेंटर में इनके क्या होती है, न्यूक्लियस होता है। तो यहाँ आप देख सकते कोई रेखाएं, कोई स्ट्राइएशंस इनकी सरफेस पर नहीं पाई जाती, इसीलिए इनको कहते हैं स्मूथ। इनकी सतह पर कोई रेखाएं, हल्की गहरी रंग की धारियां नहीं पाई जाती, इसीलिए इनको स्मूथ मसल्स भी कहते हैं, और इन्हें ही कभी कभी विसरल मसल्स भी कहते हैं, क्योंकि हमारे आंतरिक अंगों, विसरा जो हमारे आंतरिक अंग है, जैसे किडनी है, लिवर है, लंग्स हैं, ये इंटेस्टाइन है, इनमें पाई जाती हैं, जो हमारे अंदर के बॉडी पार्ट्स हैं उनमें पाई जाती हैं, और इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, इसीलिए इनको विसरल भी कहा जाता है, विसरल टिश्यू भी इनको कहा जाता है। तो स्मूथ क्यों कहा, क्योंकि इनका जब माइक्रोस्कोप से स्ट्रक्चर देखा जाए तो रेखाएं इनमें नहीं दिखाई देती हैं स्ट्रक्चर में, इसलिए स्मूथ मसल कहते हैं। ये हमारे आंतरिक अंगों में पाई जाती हैं, इसलिए इनको विसरल मसल्स कहते हैं। और हमारे जो आंतरिक अंग है वो हमारी इच्छा से काम नहीं करते कि हमने खाना खा लिया और सोच रहे हैं आप सो जाएं और 10 घंटे के बाद डाइजेशन करेंगे, ना। इंटेस्टाइन का काम डाइजेशन है, स्टोमक का काम डाइजेशन है, जैसे ही स्टोमक में फूड पहुंचेगा डाइजेशन स्टार्ट हो जाएगा, इंटेस्टाइन में फूड पहुंचेगा डाइजेशन स्टार्ट हो जाएगा, ये हमारी इच्छा से होने वाला काम नहीं है कि हम सोचे अभी हम सांस लेंगे और थोड़ी देर में नहीं लेंगे, 10 मिनट रेस्ट करेंगे, ऐसा नहीं होता है। अगर आप जीवित है, कोई भी जीवित है, वो हमेशा रेस्पिरेशन करता रहता है। तो यानी कि लंग्स में जो मसल्स हैं वो कौन सी हैं, स्मूथ मसल्स हैं, और आप देख रहे हैं कि ये हमारी इच्छा से काम नहीं करती हैं, इसीलिए कहा गया इनको कि ये कैसी होती हैं, दीज आर इनवॉलंटरी इन नेचर। ये कैसे काम करती हैं, ये प्रोपल्शन जो इनका होता है ये अपने ही इच्छा से काम करती हैं, इसीलिए ये कैसी हो गई, ये हो जाती हैं इनवॉलंटरी नेचर की होती हैं, और इसीलिए इनको इनवॉलंटरी मसल्स भी कहा जाता है। इनवॉलंटरी अपने आप काम, ये हमारी इच्छा से काम नहीं करती हैं, ये हमेशा स्व प्रेरणा से काम करती रहती हैं, ठीक है। तो ये 3 पॉइंट यहाँ आपने देखा, क्योंकि इनमें माइक्रोस्कोप से देखे जाने पर रेखाएं नहीं पाई जाती, इसलिए इनको स्मूथ मसल कहा गया, ये हमारे आंतरिक अंगों में पाई जाती हैं, इसलिए इनको विसरल मसल भी कहा गया है, और ये हमारी इच्छा पर काम करने के लिए निर्भर नहीं करती हैं, स्वयं काम करती, इसलिए इनको इनवॉलंटरी कहा गया है। तो ये आप देख सकते हैं, और ये देखिए ये ऐसे स्पिंडल शेप की होती हैं, और इस तरीके से इनका स्ट्रक्चर होता है। अब जो तीसरे टाइप की मसल है वो कौन सी है, कार्डियक मसल, स्पेशली सिर्फ और सिर्फ हृदय में पाई जाती हैं, हार्ट में जो इस विशेष प्रकार की मांसपेशियाँ पाई जाती हैं, हमारा हार्ट एक स्पेशल टाइप के मसल टिश्यू से बना होता है, उसे कार्डियक मसल्स कहते हैं। एक्चुअली हार्ट है ही केवल मांस का लोथड़ा है, तो वो जो मांस है, मांसपेशी है, वो कौन सी है, कार्डियक मसल है। और इसकी विशेषता चलिए अब हम लोग देखते हैं, तो इसकी विशेषता देखिए, ये जो स्ट्रक्चर ऐसे दिखाया गया है, तो आप इसमें भी देख पा रहे हैं, इस स्ट्रक्चर में भी जो है रेखाएँ हैं सरफेस पर दिखाई देती है, यानी माइक्रोस्कोप से जब कार्डियक मसल्स को डिटेल में देखा जाता है तो उसमें रेखाएं दिखाई देती हैं, हल्की गहरी ऐसी रेखाएं सी दिखाई देती हैं। तो
संरचना में तो ये किसके जैसी हुई, स्केलेटल मसल्स के जैसी हुई, लेकिन आप जानते हैं हमारा हार्ट बाई बर्थ, जब एक महीने का फीटस होता है, जब आप अपनी माँ के गर्भ में थे और एक ही महीने का गर्भ था उन्हें, तभी आपके हृदय की जो मांसपेशियाँ थी उन्होंने धड़कना शुरू किया था, और तब से आप जब तक जीवित रहेंगे, कोई जब तक जीवित रहता है तब तक उसे उसके हृदय की मांसपेशियाँ काम करती रहती हैं, और ये स्वप्रेरणा से काम करती हैं, हमारी इच्छा पर इनका काम करना निर्भर नहीं है कि आज हम बहुत उदास हो गए, आज मौसम बड़ा ख़राब है, तो आज क्या करते हैं, हार्ट को बोलते हैं तुम रेस्ट करो, आज तुम मत धड़को, ऐसा नहीं है। हार्ट बिना थके जब से एक महीने का गर्भ माँ को होता है तब से लेकर किसी की जब तक मृत्यु होती है तब तक लगातार हृदय की मांसपेशियाँ जो हैं वो धड़कती रहती हैं और बिना रुके काम करती हैं, रेस्टलेसली जो होती हैं वो काम करती हैं, तो ये भी इनवॉलेंट्री इन नेचर की होंगी। तो यानी कि इनका स्ट्रक्चर हम कार्डियक मसल्स का देखते हैं तो इनमें धारा, इनमें भी रेखाएँ होती हैं, हल्की गहरी धारियाँ होती हैं, तो ये स्ट्रक्चर में किसके जैसे हुई, स्केलेटल मसल्स के जैसे हुई, लेकिन अभी मैंने आपसे डिस्कस किया कि ये हमारी इच्छा पर काम नहीं करती, जैसे कि स्मूथ मसल्स हमारी इच्छा पर निर्भर नहीं करती, किडनी का ब्लड फिल्टर करना हमारी इच्छा पर निर्भर नहीं है, फेफड़ों में हवा भरना निकलना हमारी इच्छा पर निर्भर नहीं है, इंटेस्टाइन और स्टोमक में डाइजेशन होना हमारी इच्छा पर निर्भर नहीं है, जिस प्रकार उसी तरीके से हृदय का धड़कना भी हमारी इच्छा पर निर्भर नहीं है। तो यानी कि जो स्मूथ मसल्स होती हैं और कार्डियक मसल्स होती हैं वो नेचर में कैसी होती हैं, काम करने में कैसी होती हैं, वो कैसी होती हैं, वो इनवॉलेंट्री होती हैं, बिना थके ये काम करती रहती हैं। तो स्मूथ मसल्स और कार्डियक मसल्स कैसी हुई, ये इनवॉलेंट्री होती हैं, और स्केलेटल मसल्स हमारे मूवमेंट में इन्वॉल्व होती हैं, ये हमारी इच्छा से काम करती है, इसलिए वॉलेंट्री इसको कहते हैं स्केलेटल मसल्स को। साथ ही साथ स्केलेटल मसल्स का भी जो माइक्रोस्कोप से स्ट्रक्चर देखते हैं तो रेखाएँ पाई जाती हैं, कार्डियक मसल्स का देखते इस पर भी रेखाएँ पाई जाती हैं, तो ये दोनों में ही स्ट्राइएशंस प्रेजेंट होते हैं माइक्रोस्कोप से देखे जाने पर, जबकि स्मूथ मसल्स की सतह पर ये रेखाएं नहीं पाई जाती, इसीलिए इनको स्मूथ कहा गया है। लेकिन कार्डियक मसल और स्केलेटल मसल में एक अंतर और भी है कि जो स्केलेटल मसल्स हैं इनमें ब्रांचिंग नहीं होती है, जबकि कार्डियक मसल्स में जो होती है वो ब्रांचिंग भी होती है, और कार्डियक मसल्स में एक स्पेशल स्ट्रक्चर इंटरकैलेटेड डिस्क पाया जाता है। कार्डियक मसल्स में एक स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसे कहते हैं इंटरकैलेटेड डिस्क, इंटरकैलेटेड डिस्क, ठीक है, मैं फिर से लिखती हूँ इसे, देखिए ये इसका नाम है इंटरकैलेटेड डिस्क, इंटरकैलेटेड डिस्क। ये स्ट्रक्चर किस में पाया जाता है, ये कार्डियक मसल या हृदय में पाया जाता है। कहाँ है, देखिए ये आप पढ़ लीजिए, इंटरकैलेटेड डिस्क कहाँ पाया जाता है, कार्डियक मसल्स में पाया जाता है। कहाँ पाया जा रहा है, देखिए ये देख रहे हैं, जंक्शन बिटवीन एडजेसेंट सेल्स, तो एक ये ब्रांच है, फिर ये दूसरी ब्रांच है, ये और एक ब्रांच है, तो ये जहाँ ब्रांचेस जुड़ी होती है, कार्डियक मसल्स मैंने आपको बताया ब्रांचिंग होती है, तो जहाँ ब्रांचेस जुड़ी होती है वहाँ स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसे कहते हैं इंटरकैलेटेड डिस्क। और जब स्केलेटल मसल और हार्ट मसल की बहुत आसानी से पहचान की जा सकती है, इन दोनों में ही रेखाएँ पाई जाती हैं, लेकिन कार्डियक मसल में इंटरकैलेटेड डिस्क भी पाया जाता है जो स्केलेटल मसल में देखने को नहीं मिलता है। यानी कि अगर मैं आपसे कहूँ, मैं आपको इसको डिटेल में बताऊं तो आपको बताऊंगी कि स्केलेटल मसल्स कैसी होती है, बस केवल मैंने आपको जो बताया कि स्केलेटल मसल्स हमारी इच्छा पर काम करती हैं इसलिए ये वॉलेंट्री होती हैं, स्केलेटल मसल्स में माइक्रोस्कोप से देखने पर रेखाएं दिखाई देती हैं इसलिए इनको स्ट्राइएटेड मसल्स भी कहते हैं, और स्मूथ मसल्स में रेखाएं नहीं होती हैं, हमारी इच्छा पर काम नहीं करती, ये इनवॉलेंट्री नेचर की होती हैं। कार्डियक मसल्स में रेखाएँ तो पाई जाती हैं लेकिन उनमें ब्रांचिंग भी होती है, इंटरकैलेटेड डिस्क भी दिखाई देती है, और साथ ही साथ ये हमारी इच्छा पर काम नहीं करती है इसलिए ये भी इनवॉलेंट्री नेचर की मसल्स होती हैं। आपके लेवल पर स्पेशली जो हमारे 9th क्लास के स्टूडेंट्स हैं तो मसल्स तीन टाइप की आपको पता होनी चाहिए, कौन कौन सी हैं तीन टाइप की मसल्स, कौन कौन सी, स्केलेटल, स्मूथ और कार्डियक, ये कहाँ पाई जाती है और क्या काम करती हैं, और कुछ स्ट्रक्चर और फंक्शन से रिलेटेड बातें मैंने आपसे डिस्कस की, जैसे स्केलेटल मसल्स हमारे
जो लिम्स होते हैं, हाथ पैर की मसल्स होती हैं उनमें पाए जाते हैं। स्मूथ मसल्स जो हमारे आंतरिक अंग है जैसे किडनी, स्टोमक, इंटेस्टाइन, लंग्स, इनमें पाई जाती हैं। कार्डियक मसल्स सिर्फ और सिर्फ कहाँ पाई जाती है? हृदय में पाई जाती है। और स्केलेटल मसल्स का काम करना हमारी इच्छा पर निर्भर करता है, इसलिए ये वॉलेंट्री हैं। और इसके बाद जो स्मूथ मसल है या कार्डियक मसल है ये हमारी इच्छा पर निर्भर नहीं करती, इसलिए ये कैसी होती हैं? नेचर में इनवॉलेंट्री होती हैं। जो आपको 9th लेवल पर याद रखना है।